डिकोडिंग वाईटी और एल्ग्रो जो अपने वीडियो में बैकग्राउंड में जो भी म्यूजिक यूज करते हैं उनका मैं पूरा लिंक आपको मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ, और जिसे आप यूज करके अपने वीडियो को और ही ज्यादा इंगेजिंग कर सकते हो, जिससे कि आपके ऑडियंस रिटेंशन ज्यादा से ज्यादा बढ़े। तो वो सभी चीजें मैं आपको प्रोवाइड तो कर ही दूंगा, इसके बदले में बस आपको एक प्यारा सा काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देने का है, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना, क्योंकि बस चैनल को सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना भी चाहिए। तो बहुत सारे ट्रेंडिंग म्यूजिक है, ट्रेंडिंग ऑडियो है, जिसे एल्ग्रो और डिकोडिंग वाईटी अपने वीडियो में यूज करते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको 3 डॉट देखने को मिल रहा होगा, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करने का है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को सिलेक्ट करने का है, और आपको सभी के सभी लिंक वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे।